बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शॉर्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो। सबसे पहले इस बाइक के इंजन की आप आवाज़ चेक करें। अब ये न्यू मॉडल बाइक है, इंजन के अंदर बहुत ही अजीबो गरीब आवाज़ है। बहुत ज़्यादा किलोमीटर नहीं चली हुई, तकरीबन 10,000 किलोमीटर चली हुई है। 2023 मॉडल बाइक है। इस फॉल्ट को आपके सामने ट्रेस करेंगे और आपके सामने ही सॉल्व करेंगे और जो एक्सपेंस आएंगे वो भी आपको बताएंगे। अब सबसे पहले हमने इस बाइक का मैग्नेट साइड कवर खोलना है, उसके बाद इसकी बाकी की चीज़ें हमने चेक करनी है वन बाई वन। अब सबसे पहले जब हमने काम करना है ना, इस बाइक का टेंशनर रॉड वाला स्प्रिंग चेक करना है। अगर बहुत ज़्यादा आ रही है, मुझे डाउट है कि इस बाइक का टेंशनर रॉड का जो स्प्रिंग है वो टाइट होगा, और ये वाकई में ही सख्त स्प्रिंग है। इतना ज़्यादा सख्त हार्ड स्प्रिंग इसमें नहीं होना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा हार्ड स्प्रिंग आप इस बाइक में डाल देते हैं सिर्फ हल्की सी टाइमिंग चैन आवाज़ करने पर, तो टाइमिंग चैन जो है ज़रूरत से ज़्यादा टाइट हो जाती है, जिसके नतीजे में टाइमिंग चैन शुकर मारती है और उस नतीजे में इंजन बहुत ज़्यादा वजनी चलता है। जो हेड की केम है वो भी डैमेज हो जाती है। स्प्रिंग कभी भी आपने हार्ड नहीं डालना। अब हमने क्या करना है, अगर फॉर एग्जांपल हम इसी में नरम स्प्रिंग डाल देते हैं तो टाइमिंग चैन जो है वो आवाज़ करेगी। तो हमने इस बाइक का स्प्रिंग रिप्लेस नहीं करना, बल्कि मुकम्मल टाइमिंग चैन किट जो है वो भी हमने रिप्लेस करनी है। फिर देखते हैं कि आवाज़ ठीक होती है या नहीं होती। अभी मैग्नेट घुमाते हुए ना इसका टेंशनर रॉड भी नीचे गिरा है। इसके ऊपर एक बारीक सी रबड़ होती है, वो रबड़ भी इसमें नहीं लगी हुई। अब यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ क्लियर करने जा रहा हूँ। सख्त स्प्रिंग डालने से मैंने आपको पहले बताया था कि हेड केम का बेरिंग ख़राब हो जाता है। वो क्यों ख़राब होता है? जब आप सख्त स्प्रिंग डालते हैं, जो टेंशनर रॉड है स्प्रिंग टाइट होने की वजह से यहाँ से टाइमिंग चैन के ऊपर दबाव डालता है। जब यहाँ पे दबाव डालता है तो आप देखेंगे तो टाइमिंग चैन यहाँ से भी टाइट हो जाती है, और जब यहाँ से बहुत ज़्यादा टाइट हो जाती है, हेड केम के बेरिंग के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है और इसने घूमना भी बहुत ज़्यादा स्पीड में होता है। और जब फुल प्रेशर के साथ ये घूम रहा होता है तो ये बेरिंग बहुत जल्दी डैमेज हो जाता है। इंजन फुल वजनी चलता है, जिससे फ्यूल एवरेज भी डिस्टर्ब होती है। आपकी बाइक भी आपको बहुत ज़्यादा वजनी फील कराती है कि सही खुल के नहीं चल रही हो। तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना है कि जब भी टाइमिंग चैन की आवाज़ हो तो टाइमिंग चैन रिप्लेस करवानी है, बजाय हार्ड स्प्रिंग डलवाने के। ये वाली जो गोट है इसकी, ये बहुत ज़्यादा डैमेज है। अब अगर आप गौर से देखें तो यहाँ पे एक बारीक सा कट आ चुका है, जो टेंशनर रॉड की रबड़ ख़राब होने की वजह से आया है। जब इसकी रबड़ ख़राब हो जाती है तो ये यहाँ पे ऐसे वर्किंग करता है। ये जो पत्ती है ये डैमेज हो जाती है। अगर हम इसको ऐसे ही फिट कर देंगे तो 1 से 2 दिन के बाद फिर इसने रबड़ को डैमेज कर देना है। बेहतर है कि इसको भी रिप्लेस किया जाए। फिटिंग से पहले आपने इस सारे एरिए को अच्छी तरह वॉश कर लेना है, उसके बाद फिटिंग शुरू हो जाती है। अब सबसे पहले हमने जो फिटिंग करनी है वो है इसकी टेंशनल पत्ती। इस पत्ती को हमने सबसे पहले फिट करना है, और ये क्रॉनलिफॉन कंपनी की हम यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि क्रॉनलिफॉन कंपनी के पार्ट्स की कीमत भी बहुत ही मुनासिब होती है और क्वालिटी भी बहुत ही ज़बरदस्त होती है। क्रॉनलिफॉन कंपनी की कोई भी प्रोडक्ट आप क्राउन ई शॉप से भी परचेज़ कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको 15% डिस्काउंट चाहिए तो डिस्काउंट कोड वाली जगह पे आप लिखेंगे PBR15 ऑफ, तो 15% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। पाकिस्तान के किसी भी शहर में क्रॉनलिफॉन कंपनी की कोई भी प्रोडक्ट आप मंगवा सकते हैं। उसके बाद हमने इसकी टाइमिंग चैन फिट करनी है। 70 सीसी बाइक में 82 लिंक की टाइमिंग चैन डलती है, राइडर में 84 लिंक की डलती है, चाइना बाइक में भी 84 लिंक की डलती है।
सबसे पहले आपने बड़ा रूला इसका फिट करना है। उसके बाद आपने छोटी गोट को फिट कर देना है और फिर टेंशनर रॉड को फिट करना है। टेंशनर रॉड अगर जो ख़राब हो तो वो भी आप ज़रूर रिप्लेस करेंगे। अब पहले वाला स्प्रिंग मैंने आपको शुरू में दिखाया था, वो बहुत ज़्यादा हार्ड स्प्रिंग था। अब हम जो स्प्रिंग डाल रहे हैं वो बिल्कुल नरम स्प्रिंग है, जो बाइक के साथ लग के आता है, ये वो वाला स्प्रिंग है। जब भी किसी भी बाइक की टाइमिंग चैन रिप्लेस करें तो मैग्नेट के सील छल्ले अगर ख़राब होने का डर हो, लीकेज का डर हो, तो ज़रूर रिप्लेस करने चाहिए। क्योंकि अक्सर औक़ात ये होता है कि जब आप पहले वाले ही सील छल्ले फिट करते हैं तो वो 2-4 दिनों के बाद लीकेज हो जाती है, फिर आपको रिप्लेस करवाने पड़ते हैं। बेहतर है कि टाइमिंग चैन जब भी रिप्लेस करवाएं, मैग्नेट सील छल्ले भी ज़रूर रिप्लेस करवाएं। बेहतर है कि आप बड़े छल्ले पे हल्की हल्की सिलिकॉन लगा के उसको फिट करें, क्योंकि गर्मियों के मौसम में अक्सर औक़ात लीकेज के चांसेस होते हैं और बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं। सिलिकॉन लगाने से ये प्रॉब्लम जो है वो ख़त्म हो जाएगी। अब टाइमिंग फिट करने से पहले मैग्नेट के ऊपर जो टी का मार्क है उसको इंजन केस के मार्क के बराबर ले आना है और इधर से ये जो केम है ये बिल्कुल फ्री पोजीशन में होनी चाहिए। अगर जो ये डांसिंग पोजीशन में होगी तो आप टाइमिंग सही नहीं फिट करेंगे, जिससे पहली किक लगाते ही हेड के वॉल जो हैं वो टेढ़े हो जाएंगे। ये जो फ्रंट स्प्रॉकेट के ऊपर ये मार्क है, गोल मार्क नज़र आ रहा है, इधर हेड के ऊपर भी एक मार्क है। इन दोनों मार्क को बराबर रखना है इधर से, और यहाँ से टी का जो मार्क है वो इस केस के मार्क के बराबर होगा, तो टाइमिंग जो है वो 100% ठीक होगी। उसके बाद ये केस आपने लगा देना है और फिर हम चेक करेंगे स्टार्ट करके कि जो आवाज़ का प्रॉब्लम था वो ठीक होता है या नहीं होता। इस बाइक के इंजन में जो मेजर फॉल्ट था वो टाइमिंग चैन का ही था, और टाइमिंग चैन इतनी ज़्यादा आवाज़ इसलिए कर रही थी क्योंकि बहुत ज़्यादा हार्ड स्प्रिंग डाल दिया गया था टेंशनर रॉड का। तो वो सारे मसले जो हैं इस बाइक के कंप्लीट हो चुके हैं। आवाज़ भी जो है वो बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो चुकी है। ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।